काफ़ी लोग अपनी घर में गाड़ियाँ रखते होंगे, गाड़ियों में बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट लगाते होंगे, बहुत सारी उसमें आफ्टर मार्केट चीज़ें कराते होंगे, जिससे उनको अपनी गाड़ी में बैठने में अच्छा लगे, उनकी गाड़ी उनको अच्छी लगे और दूसरों को भी अच्छी लगे वो गाड़ी, ताकि थोड़ा सा उसमें वो नहीं होता है कि स्टाइल जमा सके अपना। तो वैसे ही मैंने भी कुछ एक सेकेंड गाड़ी खरीद ली थी। अच्छा लगता था भाई, एक गाड़ी होनी चाहिए फैमिली के लिए। एक गाड़ी मैंने खरीद ली थी, i20 2011 मॉडल है, डीजल वेरिएंट। ठीक ठाक रेट पे मुझको मिल गई थी, फर्स्ट ओनर। और इसमें कुछ मॉडिफिकेशन मैंने कराए, जैसे सीट कवर ये डलवाए थे, और जो आगे के यहाँ के जो स्पीकर्स होते हैं या डोर के, ये मैंने चेंज कराए थे चारों, क्योंकि वो पुराने स्पीकर ख़राब हो गए थे। लाइट्स जो थी वो स्टॉक लाइट थी। फॉग लाइट इसकी मैंने चेंज कराई थी, एलईडी लगवाई थी। और नाइट आई की वो भी थी, और नाइट आई की ही जो हेडलाइट्स हैं वो चेंज कराई थी। और ये फ्रंट के वाइपर चेंज कराए थे बस। और एक वूफर लगवाया था इसमें। तो अराउंड 25 से 30,000 का अराउंड का ये काम इसमें मेरा हुआ था। तो इसमें जो मैंने स्पीकर्स लगाए हैं, मैंने ये वीडियो इसीलिए बनाई है कि उसके एक बार साउंड आपको चेक करा सके। इसमें 2 स्पीकर लगे हैं पायनियर के, कॉक्सियल TS1601, ठीक है, वो चारों डोर में लगे हुए हैं इसके। और इसमें 2 ट्विटर भी आते हैं, देख सकते हैं, टॉप मॉडल है तो इसमें 2 ट्विटर यहाँ पे मिलते हैं, वो ऑलरेडी पहले से लगे हुए हैं इसमें। तो एक बार मैं इसका आपको साउंड एक बार टेस्ट करा देता हूँ इनसे, इसका कोई सॉन्ग प्ले करके, जिसमें पहले मैं आपको केवल जो स्पीकर्स लगे हैं फ्रंट के ही 2 बजे, क्योंकि मैं फेडर, क्योंकि स्टॉक का ही ये लगा हुआ है, इसमें मैंने कुछ चेंज नहीं किया है। इसमें केवल 2 वायर पीछे वाले स्पीकर से उसने लिए हैं, और जो वूफर लगा हुआ है इसमें TS WX300A, उसमें इनबिल्ट एम्पलीफायर आता है, तो ज़्यादा कुछ उसमें झाम करने की मुझको ज़रूरत नहीं पड़ी थी। एक बार मैं इसका साउंड आपको टेस्ट करा देता हूँ। केवल पहले स्पीकर चलाऊंगा, उसके बाद मैं आपको वूफर चला करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो वेट, ये मैंने ब्लूटूथ से दूसरा फ़ोन इसमें जोड़ा हुआ है। ये मैं सॉन्ग एक बार प्ले करता हूँ आपके लिए। साउंड सुनिएगा, ये पहले केवल अभी स्पीकर से ही साउंड चल रहा है इसका, और वो भी फ्रंट के ही 2 स्पीकर चल रहे हैं इसमें। और एक बार मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अभी मैं वूफर नहीं चला रहा हूँ। बहुत लोग सोच रहे हैं मैं वूफर भी साथ में प्ले कर रहा हूँ, तो मैं इसके लिए आपको एक बार दिखा भी देता हूँ चल के कि मैं वूफर नहीं प्ले करता हूँ। मैं पीछे एक बार चेक करा देता हूँ आपको। ये देखिए, अभी ऊपर जो है बिल्कुल भी प्ले नहीं हो रहा है। आप देखिए, किसी तरह का कोई वाइब्रेशन इसमें नहीं है। ये देखिए, ये भी देखिए, देखिए, किसी भी तरह का इसमें कोई साउंड नहीं है। ये केवल आपकी संतुष्टि के लिए मैं एक बार चला करके दिखा रहा हूँ इसको, कि इसमें किसी तरह का कोई भी साउंड मैं इसमें नहीं डाला हुआ हूँ। अभी मैंने इसको पूरी तरह से बंद कर रखा है। देख रहे हैं, ये किसी भी तरह का, देखिए, इसमें कोई वाइब्रेशन नहीं है। देखिए, अभी मैं फिर जब चलाऊंगा तब भी मैं इसको एक बार आपको दिखा दूंगा। अब वूफर की बारी है, तो मैं एक बार वूफर आपको प्ले करके दिखाता हूँ। इसके लिए मुझको यहाँ पर जो मैंने फेडर इसको ऑफ किया था,
वो इसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं पहले एक बार सॉन्ग ये बंद कर देता हूँ, मैं दोबारा से यही सॉन्ग प्ले करूँगा वूफर कैसे चल रहा है वो बताने के लिए। तो इसको मैं सेटअप में जा करके इसका फेडर जो है 0 पे कर देता हूँ। ये भी केवल 2 स्पीकर फ्रंट के चल रहे, रियर के 2 स्पीकर नहीं चलते हैं फेडर में। ओल्ड स्टॉक ये लगा हुआ है तो इसमें मैंने चेंज नहीं कराया था, ठीक है। अब मैंने जो है इसका वूफर ऑन कर दिया है और ये सॉन्ग गाना भी मैं फिर से प्ले करता हूँ। अब इस समय वूफर ऑन है। बहुत ही अच्छा साउंड आ रहा है इस समय गाड़ी में। और Hyundai की गाड़ियों में खास बात यह है कि इसमें केबिन नॉइज बिल्कुल भी नहीं होती है। अभी तो गाड़ी खड़ी है, चलती भी है तब भी बिल्कुल अंदर नॉइज नहीं आती है। ये इस समय इसमें वूफर चल रहा है। अब मैं पीछे से जाके आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए अब ये वूफर इस समय चल रहा है, ये देखिए। अब आपको साउंड ये समझ में आ रहा होगा। वो भी मैंने फुल नहीं करा है इसमें, देखिए इसको फुल करूंगा, यहाँ से इसका नॉब भी होता है, फुल कर सकते हैं आप इसको। मैं भी दिखाता हूँ आपको करके। ये देखिए इसका मैं भी आपको एक बार साउंड बढ़ा के दिखाता हूँ। मेरा कितना बढ़ जाता है, ये बहुत बढ़ जाता है साउंड इसका यहाँ से। तो ये था इसका वूफर का साउंड। अब ये जिस किसी को भी लगवाना हो तो ये मुझको करीब अमेज़ॉन से पड़ा था, ये 8,500 कुछ का। और ये जो स्पीकर डोर्स में मैंने लगाए हैं चारों, ये मुझको अराउंड 5,000 के पड़े थे। तो 13 साढ़े 13,000 रुपये में ये बनके मेरा तैयार हो गया था। अच्छा साउंड प्रोड्यूस करता है। और इसका जो वूफर लगाया है इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसमें आप इसको कभी भी निकाल सकते हो। अगर आपको पीछे लगेज वगैरह ज़्यादा है सबका, इसको निकाल के आप रख दीजिए अंदर घर पे, और जब ये आपका काम हो जाए तो आप इसको फिर से अपना लगा लीजिए। जब आपको ज़्यादा ज़रूरत हो तो आप उसको हटा दीजिए, नहीं ज़रूरत हो तो उसको वापस रख लीजिए। बहुत अच्छी चीज़ है। तो बताइएगा आपको ये वीडियो फिर कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, और अच्छा लगा हो तो ये वूफर भी खरीद लीजिए, क्योंकि अच्छी चीज़ है। और पानियर की चीज़ तो वैसे भी अच्छी होती है। इनबिल्ट सब वूफर है, तो ये भी नहीं कि आफ्टर मार्केट में उसमें वूफर लगवाओ और आफ्टर मार्केट अलग से उसका एम्पलीफायर लगाओ, तो वो उस मैचिंग नहीं होती है। या तो आप पानियर का लगवा रहे हैं सिस्टम, तो पूरी चीज़ें पानियर की लगवाएं। उसका आप जो एम्पलीफायर आता है, जो सब वूफर आता है डुअल कॉइल वाला, वो लगवा लीजिए। और सिस्टम भी पायनियर का ही लगवाइए, तभी आपको साउंड में मजा आएगा। और नहीं तो आप ये खरीद लें तो इसमें सारी चीज़ें आपकी सही हो जाएंगी। चारों डोर के स्पीकर चेंज करा लीजिए और वूफर आप बिल्ट इन वाला रख लीजिए, और जिसको आप कभी भी हटवा सकते हो। आपको दोबारा नई गाड़ी लेनी हो तो आप निकाल के अंदर रख लो उसको। तो ये अच्छी चीज़ है एक। चलिए, बेस्ट ऑफ लक, और बताइएगा कैसा लगा। कुछ कमेंट हो या कुछ पूछना हो तो आप मुझको कमेंट कर सकते हैं और उसमें पूछ सकते हैं मुझसे। थैंक यू ऑल।